नमस्कार. नाउ गोइंग टू सी चौगुन लय ऑफ ताल झपताल. ताल झपताल की चौगुन लय देखेंगे. जस्ट लाइक द प्रीवियस लयकारीज इन झपताल, दिस इज ऑल्सो अ डिफिकल्ट वन. सो अगेन एंड अगेन आई रिक्वेस्ट यू, आई एडवाइज यू टू कीप अ कॉपी एंड ट्राई टू रीड इट एंड स्पीक अलॉन्ग विथ मी. फिर से मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ आपको कि आप इसकी कॉपी सामने रखें, लिखा हुआ रखें, उसको पढ़ के मेरे साथ बोलने की कोशिश करें तो जल्दी आएगा. तो चौगुन लय देखते हैं. पहले सिंगल धीन ना धीन धीन ना तीन ना धीन धीन ना धीन ना धीन धीन ना तीन ना धीन धीन ना धीन ना धीन धीन ना तीन ना धीन धीन ना धीन ना धीन धीन ना तीन ना धीन धीन ना धीन ना धीन धीन ना तीन ना धीन धीन ना धीन. जस्ट लाइक दुगुन वी कैन इनिशियली लर्न द हाफ पोर्शन, फाइव मात्रास, एंड देन it is just the same five matras only khali on the sixth beat. is taal ki dugun ki tarah isme aadha taal pehli panch matra ki practice karenge fir dusri panch matra lagbhag uske jaisi hai isliye wo jaldi aa jayega. sirf chhati matra par khali hai, utna hi fark hai. to धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना. ये पांच मात्रा में दो बार ताल खत्म हो जाता है. इन दीज फाइव मात्रास वी कंप्लीट द फुल ताल ट्वाइस. धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना. वंस अगेन धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना. देन सेम ओनली खाली ऑन फर्स्ट बीट, दैट मीन्स सिक्स्थ बीट. धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना. फिर से धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीन. पूरा ताल, द होल ताल. धीना धीन धीना तीना धीन धीना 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 धीन. ताल के साथ देखते हैं. धीन धीन ना तीन ना धीन धीन चौगुन. धीना धीन धीना तीना धीन धीना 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 धीन. फिर से धीन ना तीन ना धीन धीन ना धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना धीना धीन धीना तीना धीन धीना. ऑलवेज कीप इन माइंड दैट वी हैव टू टेक फोर बोल्स इन ईच मात्रा. हमेशा याद रखें कि चौगुन करते वक्त एक मात्रा में चार बोल होंगे. तो धिन ना धिन धिन चार बोल, धिन ना धिन धिन ना तिन ना धिन. इस तरह से जो होगा वो डिवाइड होगा. अलग अलग बोलना काफ़ी मुश्किल है. पूरा ताल बोलेंगे तो वो उसके आवर्तन के साथ साथ हमें समझ में आने लगता है. धिन ना धिन धिन ना तिन ना धिन धिन ना धिन ना धिन धिन ना तिन ना धिन धिन ना. ये आ गया तो पूरा ताल अच्छे से समझ में आ जाएगा. थैंक यू.